हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आरएस गुरु एकेडमी पर। एक बार फिर मैं आपके लिए जनरल साइंस की नई क्लास लेकर आ गया हूँ, जो हमारे लिए रेलवे एग्ज़ाम के दृष्टि से बहुत इम्पोर्टेंट है, जिसमें हम जनरल साइंस के कुछ क्वेश्चन पढ़ेंगे रेलवे एग्ज़ाम में आने वाले हैं जो। ठीक है, तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, सूत्रकणिका को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो सूत्रकणिका का दूसरा नाम है माइटोकॉन्ड्रिया। सूत्रकणिका को माइटोकॉन्ड्रिया के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, वट वृक्ष पादपों के किस वर्ग में आता है? वट वृक्ष पादपों के आवर्त बीजी वर्ग में आता है। किस वर्ग में आता है? आवर्त बीजी वर्ग में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, लाइकेन दो जीवधारियों का सहजीवी है। लाइकेन दो जीवधारियों का सहजीवी है। सहचार्य समझा जाता है। वो दो जीव कौन कौन से हैं? लाइकेन दो जीवधारियों का सहजीवी साचार्य समझा जाता है। वो दो जीव कौन कौन से हैं? वह दो जीव शैवाल और कवक है। शैवाल और कवक के बीच के जो सहजीवी साचार्य है उसको लाइकेन बोलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, आमतौर पर संश्लेषित वृद्धि माध्यम और बेकरी में काम में लाए जाने वाला एगार किससे प्राप्त होता है? वह शैवाल से प्राप्त होता है। किससे प्राप्त होता है? शैवाल से। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, एवोगाड्रो संख्या का मान कितना होता है? एवोगाड्रो संख्या का मान हमारे पास होता है 6.023 इंटू 10 की पावर 23। कितना होता है? 6.023 इंटू 10 की पावर 23। यह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, दाब बढ़ाने पर एक तरल का क्वथनांक घटता है या फिर बढ़ता है? क्या होता है? दाब बढ़ाने पर तरल का क्वथनांक बढ़ता है। ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, मानव रक्त में ऑक्सीजन का परिवहन करता है। कौन करता है मानव रक्त में ऑक्सीजन का परिवहन? लाल रक्त कण, जिनको हम आरबीसी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? आरबीसी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, वसा में घुलनशील विटामिन कौन कौन से हैं? वसा में घुलनशील विटामिन है जो वह है विटामिन ए, विटामिन डी, विटामिन ई और विटामिन के। ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, ध्वनि की चाल कितनी है? ध्वनि की चाल 760 मीटर प्रति घंटा है। कितनी है? 760 मील प्रति घंटा। सॉरी, कितना है? 760 मील प्रति घंटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, एल्यूमिनियम का प्रमुख अयस्क कौन सा है? एल्यूमिनियम का प्रमुख अयस्क है हमारे पास बॉक्साइट। क्या है? बॉक्साइट। ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, प्राकृतिक मोम और लाख प्राप्त किए जाते हैं। किस चीज़ से प्राप्त किए जाते हैं? यह कीड़ों के स्राव के रूप में प्राप्त किए जाते हैं। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, कार बैटरी में इस्तेमाल किया जाता है। कौन सा बैटरी इस्तेमाल किया जाता है कारों में? वह सल्फ्यूरिक अम्ल का बना होता है। किसका? सल्फ्यूरिक अम्ल से बना बैटरी प्रयोग किया जाता है कारों में। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, हमारे शरीर में आधारी उपापचय को नियंत्रित करने वाला हार्मोन निकलता है। कहाँ से निकलता है? यह अबटू ग्रंथि से निकलता है, जो हमारे शरीर में आधारी उपापचय को नियंत्रित करता है। कहाँ से निकलता है? अबटू ग्रंथि से। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, बिजली के बल्ब का फिलामेंट बना होता है। किस चीज़ से बना होता है? टंगस्टन का। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, मानव नेत्र पर बना प्रतिबिंब होता है। कैसा होता है? मानव नेत्र पर बना प्रतिबिंब वास्तविक है उल्टा होता है। कैसा? वास्तविक है उल्टा। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, पृथ्वी पर कुल जल में मीठे पानी का भंडार कितना है? पृथ्वी पर कुल जल में मीठे पानी का भंडार लगभग 2.5% है। कितना है? लगभग 2.5%। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, दूध की शुद्धता मापी जाती है। कैसे मापी जाती है दूध की शुद्धता? दूध की शुद्धता लैक्टोमीटर से नापी जाती है। कैसे? लैक्टोमीटर से मापी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, ध्वनि के शोरगुल का मापन होता है। ध्वनि के शोरगुल का मापन
डेसिबल में होता है। किस में होता है? ध्वनि के शोरगुल का मापन डेसिबल में होता है। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।